जय श्री राम भाई सभी को। देखिए ये बच्चा है, ये बिल्कुल खड़ा नहीं हो पाता। इसकी पीछे की बिल्कुल कमर खराब है। ट्रक में रख मार के गया है, कोई ऐसा ही बैठा रहता है, बस इतना ही खड़ा हो पाता है। पूरा फिक्स नहीं हो पाता। देखो इस तरह काम नहीं करते पैर। एक और गैया आई है जी अभी, इस पे कोई ट्रक चढ़ा गया है इसके पैर पे। जो देखो पैर बिल्कुल काम नहीं कर रहा है इसका। इधर से ऊपर से बिल्कुल ढीला हो गया है, ना चल पा रही ना वो कुछ कर पा रही है। ये शादी बन रही है इधर। आप सभी से निवेदन है कि आप जरूर आए।